सो हेलो गाइस, तो टेक बाबा चैनल फिर से और एक न्यू वीडियो में आप लोगों के स्वागत है गाइस। आज हम आपको बात करेंगे कि अगर आपका मोबाइल में फर्स्ट जब मोबाइल खरीदे थे उसके बाद आपका मोबाइल में बहुत अच्छा साउंड आ रहा था, जो भी वॉल्यूम है अच्छा खासा चल रहा था, साउंड आ रहा था। लेकिन गाइस कुछ टाइम जाने के बाद आपका मोबाइल में बहुत साउंड का प्रॉब्लम हो रहा है। अगर आप यूट्यूब चला रहे हो तो यूट्यूब का भी साउंड नहीं आ रहा है, कोई म्यूज़िक सुन रहा है तो म्यूज़िक का भी साउंड बहुत ही कम स्लो हो रहा है, किसी से बात कर रहे हो मोबाइल पे उसका भी साउंड स्लो हो रहा है। सो गाइस इस वीडियो के अंदर आपको पता चल जाएगा कि कैसे आपका मोबाइल में एक सेटिंग करने के बाद आपका साउंड ठीक हो जाएगा, ठीक है, वो पहले जैसा हो जाएगा। तो गाइस इसके लिए पूरा वीडियो लास्ट तक वॉच कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक या कमेंट कुछ भी कर लेना। सो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे पहले आपको जो काम करना पड़ेगा, आपको आना है प्ले स्टोर के अंदर। सो गाइस प्ले स्टोर में अंदर जब भी आप आओगे तो एक एप्लीकेशन मिल जाएगा इस टाइप से, देखो वॉल्यूम बूस्टर करके, ठीक है। प्ले स्टोर में हम जाके आपको दिखा रहे हैं। सो गाइस प्ले स्टोर कहाँ गया, तो चलो हम प्ले स्टोर में जाके अंदर हम दिखा रहे हैं वॉल्यूम बूस्टर, ठीक है। सो गाइस प्ले स्टोर यस सॉरी। तो चलो यहाँ पर आपको सर्च करना है क्या, वॉल्यूम बूस्टर। सो गाइस जैसे आप वॉल्यूम बूस्टर सर्च करोगे, ये देखो ये वाला एप्लीकेशन है वॉल्यूम बूस्टर गुडेट, ठीक है। सो गाइस इस एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है। जैसे आप ओपन करोगे एप्लीकेशन को, हम बता रहा हूँ आपको क्या करना है। सिर्फ आपको दो सेटिंग आपको ऑन करना है, तो उसके बाद आपका मोबाइल में जो भी अभी साउंड है उससे बात आपको पाँच छः गुना साउंड ज़्यादा बढ़ जाएगा, ठीक है। तो गाइस प्लीज़ लास्ट तक वॉच कर लेना फुल, ठीक है। सो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। सो गाइस जैसे एप्लीकेशन को ओपन किया तो गाइस देखो यहाँ पर मेरा मोबाइल का वॉल्यूम जैसे बटन प्रेस कर रहा हूँ, यहाँ पर देखो मेरा वॉल्यूम बढ़ रहा है, ठीक है, मेरा साउंड बढ़ रहा है, ठीक है। और नीचे देखो यहाँ पर क्या एक ऑप्शन देखो बूस्ट करके, ठीक है। आपको क्या करना है, आपका वॉल्यूम जो भी आप बड़ा कमा करना चाहते हो कर सकते हो। और नीचे देखो जो एक बूस्ट का ऑप्शन है, इसको आपको क्या करना है, आपका मोबाइल में अगर बहुत ही कम साउंड आ रहा है तो इसको आपको 10 या 20 या 30 तक कर देना। जैसे कि मैं यहाँ पर देखो 30 कर दिया, ठीक है। चलो यहाँ पर चलो 30 कर देते। और यहाँ पर वॉल्यूम आपका हिसाब से आप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। उसके बाद आपको इससे कट कर देना है, ठीक है। सो गाइस जस्ट यही काम करना है आपको। डाउनलोड करने के बाद अगर आपका साउंड कम हो रहा है तो यहाँ पर देखो साउंड है, और इसका टैप करके यहाँ पर बूस्ट को थोड़ा बढ़ा लेना। जैसे आप बूस्ट को बढ़ा लेंगे तो आपका जो साउंड है, पहले जब आप डाउनलोड करोगे बूस्ट ऑप्शन 0 रहेगा, जैसे आप बढ़ा दोगे तो आपका साउंड बढ़ जाएगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अगर आपका काम हो रहा है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए, और नहीं हो रहा है तो भी बताइए, हम फिर कोशिश करेंगे और एक वीडियो बनाने के लिए। मुझे लगता है इस मतलब ये जो वीडियो, इस वीडियो में आपका काम चल जाएगा, ठीक है, और मेरे को वीडियो नहीं बनाना पड़ेगा इस टॉपिक के अंदर। सो फिर भी अगर आपका प्रॉब्लम हो रहा है तो मेरे को कमेंट करिए, मैं और एक वीडियो बनाने का कोशिश करूँगा। और गाइस अगर आपका मोबाइल में और भी कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है, कुछ एप्लीकेशन या मोबाइल सेटिंग कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप हमको कमेंट करके बताइए, हम नेक्स्ट और एक वीडियो बनाने का कोशिश करूँगे आपका टॉपिक के बारे में, ठीक है। सो गाइस चलो मिलते हैं नेक्स्ट और वीडियो के अंदर, तब तक थैंक्स, जय हिंद।